खांसी चाहे कितनी भी पुरानी हो, सूखी हो या बलगम वाली हो, बच्चों को हो या बड़े बुजुर्गों को हो, करे ये उपचार। आपने क्या करना है, अदरक लेना है 1 इंच, इसको घिस लें कद्दूकस से और घिस कर दोस्तों आपने इसका पानी सा निकाल लेना है, यानी रस निकालना है। इस रस में दोस्तों आपने 1 चम्मच शहद का मिला लेना है। ये हो गया हमारा सिरप रेडी। अब आपने इसका सेवन करना है। जब भी आपको खांसी उठे तब आपने इसका 1 चम्मच लेना है बड़ों ने, और छोटे बच्चे ले रहे हैं यानी 5 से लेकर 10-15 साल के बच्चे को आधा चम्मच दे दीजिए। और जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं 5 साल से कम उम्र है जिनकी, उनको 1 उंगली से चटा दीजिए।